हाँ तो वजीर साहब, जी घंटे घंटे के बाद दवा देते रहें। जी, बहुत अच्छा। घबराने की वैसे कोई ख़ास बात नहीं है, सुबह तक इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। लेकिन डॉक्टर साहब, आप इस सर्दी में, इस तूफानी बर्फबारी में आप कहाँ जाएंगे डॉक्टर साहब? आप यहीं रह जाइएगा। बाहर देखिए, बाहर कितनी आंधी चल रही है और बर्फबारी हो रही है। हाँ, बर्फबारी का तो आज रिकॉर्ड ही टूट गया। जी, आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे डॉक्टर साहब कि आज यहीं रह जाएं? मैं सब इंतज़ाम कर देता हूँ, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी नहीं डॉक्टर नहीं साहब। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। गाड़ी है, 5 मिनट में घर पहुंच जाएंगे। और फिर कल भी इंतज़ार कर रहा होगा। जी हाँ, आपको कल्बी की बहुत फ़िक्र हो गई है। वो इसलिए कि कल्बी बाबा भी खूब चीज़ हैं। वैसे वो आपकी खिदमत और आपके खिदमत का बहुत ख्याल रखता है। हाँ भाई, इसमें कोई शक नहीं, वो बहुत खिदमत करता है, जी लेकिन साथ साथ नसीहतें भी करता है। जी। और अगर गुस्सा आ जाए तो मारते तो डांटता भी है। डांटते ही है ना ये? अच्छी बात है, अच्छी बात है। अच्छा वजीर साहब, जी वैसे भाभी को सर्दी से बचाना है जी और दवा भी ज़रूर देते रहना। जी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी ज़हमत हुई है। अच्छा भाई, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज डॉक्टर साहब, खुदा हाफिज। कितनी सर्दी है, किस कयामत की सर्दी है आज। तूफान भी तेज है। अगर ये गाड़ी ना होती। चलो शुक्र है, जरा हीटर ऑन कर ले। ये पुल के पास किसी आदमी का हेवला नजर आ रहा है। इस वक्त यहां कौन हो सकता है? इस वीराने में तन्हा आदमी, शायद कोई मुसाफिर हो। खैर डॉक्टर साहब, तुम तो चलते रहो, लाइट के सामने आएगा तो खुद ही पहचाना जाएगा। ये तो कुछ लड़खड़ाता हुआ जा रहा है, बीमार लगता है। ओह किबला, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? कहाँ जाना है आपको? अरे, आप तो बिल्कुल बर्फ की तरह सफेद हो रहे हैं, बीमार लगते हैं। आप शदीद सर्दी की वजह से हैं? आप बीमार, वाकई बीमार हैं। आप मेरे साथ चलें। आइए आइए, आप होश में नहीं हैं। मैं नहीं जाऊंगा। मेरा इंतजार। वो आ रही होगी। कौन आ रही होगी भाई? यहाँ कौन आएगा? वहाँ उस किनारे पर वो आएगी। मैं इंतजार करूंगा, इंतजार करूंगा, इंतजार करूंगा। आप बीमार हैं, गालबन नीम बेहोश भी। सर्दी से चेहरा नीला पड़ गया आपका। भाई जल्दी से आइए, गाड़ी में बैठिए। आपको गर्मी की अशद जरूरत है, दवा की भी जरूरत है, वरना सर्दी में तो आप मर जाएंगे भाई। तो क्या होगा? मैं उसी के साथ जीता हूं, नहीं तो मैं नहीं। नहीं ऐसा बात नहीं सोचा करते, ऐसा नहीं सोचते। आइए आइए, अल्लाह करीम है, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। आइए आप, आइए आइए मेरे साथ, आइए। वो नहीं है। कौन? आएगी। मैं इंतजार करूंगा। मैं इसी का हिस्सा बन जाऊंगा। भाई अल्लाह ने चाहा तो घर पहुंचकर आप ठीक हो जाएंगे। कल्बी ने बुखारी जला रखी होगी, वहां पहुंचकर एक खुराक दवा और उस पर गरम गरम काफी, बस इंशाल्लाह आप भले चंगे हो जाएंगे। कल्बी, कल्बी। वाह कल्बी वाह, कमरा तो खूब गर्म है। बस इसकी तबीयत अभी ठीक हो जाएगी। तुम दौड़ कर काफी बना लाओ। बहुत अच्छा, अभी लाए। कल्बी, कल्बी,
सरकार, इसकी हालत तो खराब होती जा रही है। इसने दवा भी नहीं पी और ना ही काफी। देखो देखो, अब तो इसका चेहरा भी सफेद हो गया है, बर्फ की तरह। और ऐसा लगता है जैसे जैसे हम इसे बचा नहीं पाएंगे। कोई इंजेक्शन दे दीजिए सरकार, जल्दी ठीक हो जाएगा। नहीं, इसकी जरूरत नहीं। शायद सो गया है, इसे सोने ही दो। गर्मी मिलेगी तो ठीक हो जाएगा। अब यही इसका इलाज है। हुजूर, कुछ नहीं। किस सोच में हो कल्बी? इसकी अंगूठियों को सरकार देख रहे हैं? क्या मतलब? इसका ये कीमती जोड़ा और इसका लिबास, कद काट, नाक नक्शा, लगता है ये आदमी यहाँ का नहीं है, कहीं और का है। तो इससे क्या फर्क पड़ता है? सरकार, वैसे ये आदमी आपको कहाँ मिला? क्यों? कहीं ये आपको मकपन पुल के करीब तो नहीं मिला? क्यों? जनवरी के वही दिन है, वही वक्त, वैसी ही बर्फबारी, वैसी ही सर्दी, वही आलम। कल भी क्या बड़बड़ा रहे हो? सरकार, ये आपको मकपन पुल पर तो नहीं मिला? हाँ, बेचारा मरने पर था। जी, मकपन पुल पर सरकार। हाँ, मुझे भी ये आदमी एक बार मिला था, बहुत पहले, जब मैं जवान था। क्या बकवास करते हो? 40-50 साल पहले की बात है। यही दिन थे, ऐसी ही बर्फबारी थी, तूफानी रात। और मैं इस पुल से गुजर रहा था। मैंने ऐसा ही आदमी देखा था। नाले के उस पार बर्फ में, और मैं दूसरी तरफ, वो नाले के दूसरे किनारे पर था। और फिर मैंने देखा था वो उसी बर्फ में तहलील हो गया था। वाह कल्बी वाह, अच्छी सुनाई। नजर का धोखा अक्सर ऐसा ही होता है। लेकिन अल्लाह के बंदे, ये जो इंसान तुम्हारे सामने आया हुआ है ना, ये नजर का धोखा नहीं है, ये तो जीता जागता आदमी है ना? वो तो है, लेकिन जब मैंने बड़े बूढ़ों को उस वाक़े के बारे में सुनाया था तो मालूम हुआ कि ये नज़र का धोखा नहीं था, वहम नहीं था। तो भाई फिर क्या था? एक दहशत, सच्ची कहानी, जीती जागती कहानी। हमारे बुजुर्गों का कहना है, सदियों पहले तिजारती कारवां के साथ शायद वस्त एशिया से यारकन या समरकंद से कारवां तो वापस चला गया, लेकिन वो नौजवान यहाँ अपना दिल दे बैठा, यहीं का होकर रह गया। स्कर्दों के वीरानों में मारा मारा फिरने लगा और रात के सन्नाटे में उसकी दर्द भरी आवाज यूं गूंजती रही।
करचुम स्कर्दो की बहुत ही हसीन लड़की थी। हुस्न की पेकर हसीन और जमील करचुम, वो उस पर फरेफ्ता हो गया था। दोनों में अहद पैमा हुए, एक साथ रहने की कसम खाई। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। करचुम की माँ बाप ने करचुम की शादी एक और शख्स से तय कर दी और प्यार और मोहब्बत का घरौंदा मिस्मार हो गया। कहते हैं कि करचुम ने वादा किया था कि वो शाही बाग में मकबून पुल के करीब आखिरी बार नहर के किनारे उससे मिलने आएगी। उस जमाने में मकबून पुल के करीब शाही बाग बहुत ही खूबसूरत जगह हुआ करता था। लेकिन हुआ ये कि उस रात शदीद बर्फबारी हुई, बर्फानी हवाएं चलीं, सर्दी से दरख्त फट गए, शहर का शहर बर्फ में डूब गया और करचुम उस जगह न पहुंच सकी। जबकि ताजिर उसके इंतजार में शाही बाग में उस शदीद सर्दी और तूफानी रात में उसका इंतजार करता रहा। कभी न खत्म होने वाला इंतजार। कहते हैं कि कई महीनों के बाद जब बर्फ पिघली तो शाही बाग के एक बड़े दरख्त के नीचे नाले के दूसरे किनारे उसकी लाश मिली थी, जो बर्फ की तरह सफेद और ठंडी थी। कल्बी, वैसे कहानी अच्छी है। ये कहानी नहीं सरकार, और मुझे तो कल्बी, क्या तुम कहानियों पर यकीन रखते हो? ऐसी फरसूदा कहानियों पर? कहानी तो कहानी होती है सरकार, लेकिन हकीकत को कहानी नहीं होती। हकीकत को कौन झुठला सकता है? कल्बी, छोड़ो। देखो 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 कल्बी, इसके हाथों में जुम्बिश हो रही है। शायद ये अपने चेहरे पर चादर डालना चाहता है। मैं चेहरे पर चादर डाल दूं? नहीं नहीं, रहने दो। उसने खुद ही चेहरे पर चादर डाल ली है। शायद तबीयत संभल रही है। अब मेरे ख्याल में कल्बी, इसे गरम गरम काफ़ी पिला दो ताकि इसकी जान में जान आए। भाई वैसे मैं तो नाउम्मीद हो चला था। अच्छा तो कल्बी, फिर क्या हुआ था? तुम्हारी कहानी तो अधूरी रह गई थी। होना क्या था सरकार? कहते हैं कि उसके बाद हर साल जनवरी के महीने में एक ख़ास दिन, जब तूफ़ानी हवाएं चलती हैं, बर्फबारी होती है और पूरा शहर बर्फ में सोया हुआ होता है, तो 12 बजे रात को मकबून पुल के करीब ढलान से उतरकर हरगिसा नाले के दूसरी तरफ आहिस्ता आहिस्ता जाता हुआ दिखाई देता है। बर्फबारी होती रहती है और बूढ़े दरख्त के करीब वो बर्फ में आहिस्ता आहिस्ता तहलील हो जाता है। और देखने वालों ने बताया है कि ये वाकया हर साल होता है, उसी दिन, हर साल। और कहने को तो लोग ये भी कहते हैं सरकार कि हरगिसा नाले में जो ये साल भर पानी रहता है ना, ये उसी ताजिर की बदौलत है। अच्छा हुजूर, काफ़ी बनाऊं? हाँ हाँ बनाओ। और हाँ,
बुखारी भी तेज कर दो, और देखना इसे आध घंटे के बाद जगा के काफ़ी भी पिला देना। आध घंटे में ये उठकर बैठ सकेगा और अपने बारे में बेचारा कुछ बता भी सकेगा। बहुत अच्छा। लीजिए सरकार, आप भी क्या कहेंगे। मैंने कॉफी को गोंद गोंद के बिल्कुल बर्फ की तरह सफ़ेद कर दिया है, और इसका झाग देखिए सरकार, कैसा मज़ेदार लग रहा है। अरे कलवी, जब तक काफ़ी है तुम्हारी नौकरी है, जिस दिन दुनिया से काफ़ी ख़त्म तुम्हारी नौकरी ख़त्म। सरकार, इस आदमी को आप उठा दूं? तुम उठाओगे? तुम्हें देखकर तो वो बौखला जाएगा, उसका हार्ट फेल हो जाएगा। मरीज है बेचारा, मैं उठाता हूं। पहले मरीज के चेहरे से चादर हटाई जाए, आहिस्ता आहिस्ता। कलवी चादर के नीचे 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 तो कुछ नहीं है कलवी। मरी वो कहाँ गया? मरीज सरकार कहाँ गया? सरकार क्या हुआ सरकार? अब तहरीर हो गया सरकार, आप अपने आप को संभालें। सरकार होश में आइए सरकार, होश में आइए। मुझे पता था ये वही था, वही, बिल्कुल वही बर्फ का आदमी। बर्फ का आदमी ड्रामा आपने सुना, जिसे आपके लिए समी कुरैशी ने लिखा। सदाकार थे वजीर रजब, जाफर कुलवी, डॉक्टर मोहम्मद अली नाज, कल्बी राजा हामिद हुसैन कलीम, बर्फ का आदमी मोहम्मद अब्बास, रावी सज्जाद हुसैन, रिकॉर्डिंग इंजीनियर महबूब अली खान, पेशकश जाफर कुलवी, निगरां समी कुरैशी।